નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો મારી યુટ્યુબ ચેનલ વિદ્યાદીપમાં આપ સૌનું હાર્દિક સ્વાગત છે મિત્રો આજના વિડીયોની અંદર આપણે ધોરણ નવ વિષય છે હિન્દી તેમાં દ્વિતીય સત્રમાં પાઠ અઢાર આ પાઠનું નામ છે અંધેરી નગરી આ પાઠના સ્વાધ્યાયનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન આજે આપણે આ વિડીયોની અંદર મેળવીશું વિદ્યાર્થી મિત્રો જો તમે મારી ચેનલમાં નવા હોય તો મારી ચેનલને જરૂરથી સબસ્ક્રાઈબ કરો વિડીયો લાઇક કરો શેર કરો અને

महंत ने नगर की असलियत जानकर वहां क्षण का निर्णय लिया बीजो प्रश्न अंधेरी नगरी में भाजी और खाजा किस भाव से बिकता था जवाब अंधेरी नगरी में भाजी और खाजा दोनों टकेशेर भाव बिकता था तीजो प्रश्न कसाई ने भेड़ किससे मोल ली थी जवाब कसाई ने भेड़ एक गदरिया से मोल ली थी चौथो प्रश्न महंत ने गोवर्धन दास को क्या सलाह दी थी जवाब महंत ने गोवर्धन दास को उस नगर में न रहने की सलाह दी थी जहाँ टकाशेर भाजी और टकाशेर खाजा मिलता हो तीन फांसी चढ़ने को क्यों तैयार हो गया जवाब राजा फांसी चढ़ने को तैयार हो गया क्योंकि महंत ने कहा था कि उस शुभ घड़ी में जो मरेगा वह सीधे स्वर्ग जाएगा त्यार पे प्रश्न नंबर बी निम्नलिखित प्रश्नों के पांच वाक्यों में उत्तर लिखिए पहला प्रश्न है गोवर्धन दास ने खुश होकर अंधेरी नगरी में ही रहने का फैसला क्यों लिया जवाब गोवर्धन दास में महान जैसी दूरदृष्टि नहीं थी उसे बस अपना पेट भरने की चिंता रहती थी अंधेरी नगरी में टकेशियर मिठाई मिलती थी गोवर्धन दास को मिठाई खाने का शौक था अंधेरी नगरी में रहकर वह कम पैसों में भी भरपेट मिठाई खा सकता था इसीलिए उसने अंधेरी नगरी में ही रहना रहने का फैसला किया बीचों प्रश्न बकरी की मौत के लिए किस किस को अपराधी ठहराया गया राजा ने किसे किसे और क्यों फांसी चढ़ाने का फैसला किया जवाब बकरी की मौत के लिए कल्लू बनिया दीवार बनाने वाला कारीगर चुने वाला भिस्ती कसाई गडरिये और कोतवाल को अपराधी ठहराया गया अंत में राजा ने कोतवाल को फांसी पर चढ़ाने का फैसला किया त્યાર પછી ત્રીજો પ્રશ્ન ગોવર્ધનદાસ પર પથ્થાર નേ કી બારી ક્યો આઈ તો આ પ્રશ્ન નો જવાબ અહીં આપેલો છે ત્યાર પછી ચોથો પ્રશ્ન महंत ગોવર્ધનદાસ કી જાન બચાનને મે સફળ કેસે હો ગયે જવાબ જબ ગોવર્ધનદાસ કો फांसी પર ચઢાયા જનેવાલા થા તભી ઉસકે ગુરુ મહંતજી વહા પહોંચ ગયે ગુરુ ને શિષ્ય કે કાન મે કુછ કહા ઓર ફિર गुरु शिष्य फांसी पर चढ़ने के लिए आपस में हुत करने लगे इससे सिपाही चकित हो गयी राजा मंत्री और कोतवाल भी वहां पहुंच गए पूछने पर महंत ने बताया कि उस मुहूर्त में फांसी पर चढ़ने वाला सीधा स्वर्ग जाएगा स्वर्ग के लालच में चौपट राजा खुद फांसी पर चढ़ गया इस प्रकार गोवर्धन दास की जान बचाने में महान सफल हो गए त्यार पांचवा प्रश्न पाठ को अंधेरी नगरी शीर्षक क्यों दिया गया कहावत है यथा राजा तथा प्रस्तुत एकांकी इस कहावत को पूरी तरह चरितार्थ करता है। एकांकी में एक दीवार गिरने के अपराध में कईयों पर दोष मटा जाता है पर अपने अपने बचाव में सब सफल हो जाती अंत में कोतवाल दोषी साबित होता है जिसका घटना से कोई संबंध नहीं है राजा उसे फांसी देने का हुक्म देता है कोतवाल की पतली गर्दन फांसी के बड़े फंदे के लायक नहीं इसीलिए मोटे ताजे गोवर्धन दास को पकड़ा जाता है अंत में महंत की चतुराई से राजा स्वयं फांसी पर चढ़ जाता है इस प्रकार अंधेरी नगरी सचमुच अंधेरी नगरी है यहाँ सच और झूठ में कोई भेद नहीं भेद नहीं किया जाता यहाँ न कोई कानून है न व्यवस्था अपराध कोई करता है और दंड किसी और को दिया जाता है इसीलिए पाठ को अंधेरी नगरी शीर्षक दिया गया है त्यार पी प्रश्न नंबर तरह आशय स्पष्ट कीजिए पेलो अंधेरी नगरी चौपट राजा टके शेर भाजी टके शेर खाजा मूर्ख राजा के राज्य में अच्छे बुरे साधारण विशेष उचित अनुचित में कोई अंतर नहीं होता महंगी मिठाई भी भाजी के भाव बेची जाती न्याय अन्याय में भी कोई फर्क नहीं रखा जाता राज्य में सब जगह अंधेर ही अंधेर दिखाई देता है त्यारछे बीज राजा के जीते जी और कौन स्वर्ग जा सकता है हमको फांसी चढ़ाओ जल्दी करो राजा को बताया गया कि फांसी पर चढ़ने की वह बहुत शुभ घड़ी थी उस समय फांसी पर चढ़ने वाला सीधा स्वर्ग जाएगा मूर्ख राजा स्वर्ग के लालच में आ बुद्धि विवेक का उसमें घोर था। महंत की चाल में वह फांसी पर चढ़ने के लिए तैयार हो गया उसकी मूर्खता ही उसकी राज बन गई तार प्रश्न नंबर चार सही शब्द चुनकर वाक्य पूर्ण कीजिए तो पहले खाली जगह मे क्षण पर बीजा यथास्थान तीजा सवारी

વિદ્યાર્થી મિત્રો અહીં આપણે ધોરણ નવ વિષય છે હિન્દી તેમાં પાઠ અઢાર તેમના સ્વાધ્યાયનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન પૂરું કરીએ છીએ આગળના પાઠના સ્વાધ્યાયનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન મેળવવા માટે મારી ચેનલને જરૂરથી સબસ્ક્રાઈબ કરો વિદ્યાર્થી મિત્રો ફરી મળીશું પાઠ ઓગણીસની ની અંદર ત્યાં સુધી આવજો